बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे सब दोस्त साहब आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक के अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाचीज़ नादर हुसैन नादर बलोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकली इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह दो किस्म की लाटें दिखाऊँगा। एक ये बकरे हैं अगली कुर्बानी के लिए, यानी 2023 कुर्बानी के लिए, और इसके बाद आपको मैंने एक ज़बरदस्त लाट दिखाना है रूसी टैडी बर्बरी टैडी गोट्स खड़े कारों में ज़्यादा दूध और ज़्यादा बच्चे देने वाली बकरियां आपको मैंने दिखानी है इसी वीडियो में। वीडियो आप दोस्तों ने मुकम्मल देखनी है। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर बलोचकोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो बआसानी बसूरत आप दोस्तों मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। नंबर 1 पे ये देखिए बकरा, माशाल्लाह इसकी उम्र 6 महीने है मेरे दोस्तों। इसकी उम्र 6 महीने है माशाल्लाह। मुकम्मल तौर पे चारू है और पाँव से लेकर सार की चोटी तक गुलाबी वाइट है। वेट, वज़न और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे और एक के बाद एक दिखाऊंगा मैं आपको। नंबर 2 पे ये आ रहा है माशाल्लाह। टोटल ये 13 पीस हैं, 13 के 13 आप दोस्तों ने देखने हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आपको मज़ा आएगा जब प्राइस इनकी मैं आपके सामने शेयर करूँगा। एक ज़बरदस्त पैकेज देने लगा हूं मैं आप दोस्तों को। नंबर 2 पे ये जा रहा है। अभी तक हमारा पहले आप जानवर देखिए, मैं प्राइस जो है वो एक साथ शेयर करूंगा। साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक जो करें दोस्त ताकि पूरा मज़ीद लाट आने लेगा वाली वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह तो आपकी सोच से भी काम रेट होगा। आपने वीडियो को दिल खोल के लाइक शेयर करना है मेरे दोस्तों। हमारे हौसला अफजाई के लिए लाइक करना है, कमेंट में अपनी राय देनी है कि मेरा फार्म और मेरे जानवर आपको कैसे लगे, मेरे जानवर का रेट आपको कैसे लगे, ये आप दोस्तों ने कमेंट में राय ज़रूर देनी है। ये नंबर 3 पे जा रहा है माशाल्लाह। इनकी उम्र जो 13 दाने हैं, इनकी उम्र मेरे दोस्तों 4, 4.5, 5, 5.5, 6 महीने, यानी 4 से लेकर 6 महीने तक इनकी उम्र है माशाल्लाह। VIP हैं, लाजवाब चीज़ें हैं मेरे दोस्तों। ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब है और पालना भी सवाब है, देखना भी सवाब है। नंबर 4 पे ये आ रहा है और ये देखे जाने दे यार। नंबर 4, नंबर 5 लें, जल्दी करें। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको एक एक करके दिखाऊँगा। आपको एक चाहिए, 2 चाहिए, मिलेंगे। और जो प्राइस बताऊंगा वो पूरे सेट की एक साथ बताऊंगा मेरे दोस्तों। छोटा सा लाट है, सिर्फ 13 दाने हैं मेरे दोस्तों। मेरे दोस्तों ये रिज़्क़ रखना सवाब है, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब है और पालना भी सवाब है, देखना भी सवाब है। और ये देखिए लाजवाब चीज़ें माशाल्लाह, एक के बाद एक होगा अल्हम्दुलिल्लाह, एक से बढ़कर एक होगा मेरे दोस्तों। मुनाफा बख्श बिजनेस है, नफ़ा बख्श कारोबार है। इस भेड़ बकरी का हर घर में होना ज़रूरी है। आप अपनी गुंजाइश अपनी हैसियत के मुताबिक रखें, रखना भी सवाब और पालना भी सवाब। और मेरे ख्याल में ये नंबर 6 पे और ये नंबर 7 पे ये बकरा आ रहा है। लाजवाब चीज़ें मेरे दोस्तों, आपको मज़ा आएगा वीडियो देखने में। एक एक करके दिखा रहा हूँ और पाँव से लेकर सार की चोटी तक ऐब नुक़्स से पाक बेदाग मेरे दोस्तों। वीडियो मुकम्मल देखिए, मेरे साथ जोड़ के रहें। नादर बलोचकोट फार्म ना कभी आपको मायूस किया ना करेगा। ये देखिए माशाल्लाह, क्वालिटी आपने चेक करनी अल्हम्दुलिल्लाह। तो प्राइस जो दूंगा आपको आपकी सोच से काम होगी। जानवर मेरे पास आपकी सोच से भी अच्छे होते हैं। ये देखिए माशाल्लाह लाजवाब चीज़ें मेरे दोस्तों। जो भाई पूरा लाट ख़रीदना चाहते हैं, मेरे फार्म की लोकेशन आप गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा दूंगा। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस नादर बलोचकोट फार्म बलोच चौक के ऊपर मेरा फार्म अल्हम्दुलिल्लाह। जो हमारे सिटी डेरा गाजी खान का में लारी अड्डा है, लारी अड्डा से तकरीबन मेरे फार्म का जो फासला है वो 5 से 7 मिनट के फासले पे मेरा फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह। ये पाकिस्तान का एक मशहूर तरीन गोट फार्म है और सस्ता तरीन गोट फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह। ये एशिया का बड़ा गोट फार्म है जो ज़्यादा तादाद में जानवर रखने और पालने वाला है। मेरे पास 8 टाइम हर नस्ल की बकरी और बकरा और मुंदरी शिप्स 8 टाइम मौजूद होती है। टॉप क्वालिटी में अल्हम्दुलिल्लाह हर कैटेगरी का जानवर रेज़ के हलाल में से नादर बलोचकोट फार्म पे आपकी सोच से भी मुनासिब दाम में मिलेगा। ये देखिए सिंगों में सिर्फ एक बकरा और बाकी जितने भी हैं बग़ैर सिंगों में मोने बकरे हैं मेरे दोस्तों, जाने दें। और ये देखिए सिंग आप चेक करें मेरे दोस्तों, चप्पे से सिंग है, पीछे की तरफ हैं, बाकी सब के सब मोने हैं। सिर्फ एक बकरा जो है वो सिंगों में है। टोटल ये 13 का लाट है। इनकी उम्र मैंने आपको बताई है कि 4.5 महीने से लेकर 5.5, 6 महीने इनकी उम्र है। सब के सब मुकम्मल तौर पे चारू है माशाल्लाह। खूबसूरती पे माशाल्लाह डिपेंड करता है। और ये अपनी तारीफ़ खुद आप हैं मेरे दोस्तों। जो दोस्त अगली कुर्बानी के लिए रखना चाहता है तो मेरी आपसे बार बार गुजारिश है कि मेरे फार्म का आप दोस्त विज़िट करें।
आप अपनी मर्ज़ी पे, अपनी हैसियत, अपनी गुंजाइश के मुताबिक यहाँ से जानवर ख़रीदारी करें। आपकी सोच से कम रेट होगा, आपकी सोच से अच्छे जानवर होंगे मेरे पास। मेरे दोस्तों, नादर बलोच कोट फार्म आपको रेस्पॉन्स, आपको इज़्ज़त, हर तरह की सहूलत मुयस्सर करेगा। तो अब पैकेज सुने जो आपको मैं प्राइस बताने लगा हूँ। एक खूबसूरत जानवरों की इंतहाई मुनासिब प्राइस बता रहा हूँ, सिर्फ 25,000 के हिसाब से। टोटल 13 दाने हैं, जिसमें एक अदद सिंगू में और बाकी माशाल्लाह बगैर सिंगू में मोने हैं। 3-4 अबलग में, बाकी सारे गुलाबी वाइट क्वालिटी आप चेक करें। इसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ ये टैडी बकरियाँ माशाल्लाह, बर्बरी टैडी और रूसी टैडी, एक ब्रीडर और बाकी फ़ीमेल। टोटल ये 21 दाने हैं, 20 अदद फ़ीमेल, सब की सब कन्फर्म प्रेगनेंट है। कन्फर्म प्रेगनेंट मैं उस फीमेल को कहता हूँ जो 2-2.5 माह 3 माह से ऊपर गबान हो। ये तो सब की सब बच्चे देने के बिल्कुल करीब है मेरे दोस्तों। नंबर 1 आने दे ये रूसी ब्रीडर माशाल्लाह, दांतों में 4 है, दांतों में 2 दांत और 4 दांत इसी तरह फीमेल हैं। ये रूसी ब्रीडर देखिए आपके सामने, फुल साइज में, बड़ी हाइट लेंथ में माशाल्लाह। ये नंबर दूसरे पे फीमेल आ रही है, नंबर दूसरे में माशाल्लाह गुलाबी वाइट रूसी। नंबर 2 कन्फर्म प्रेगनेंट मेरे दोस्तों, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह 3, 3.5, 4 महीने की गबन बकरियां बच्चे देने के करीब है। ये आ रही है बर्बरी टैडी माशाल्लाह, ओरिजिनल बर्बरी, लाजवाब चीज़ माशाल्लाह। ये कान देखिए अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खरगोश जैसे कान है, ओरिजिनल बर्बरी इस चीज़ को कहते हैं जो आपके सामने है। नंबर तीसरे पे ये आ रही है, फीमेल में से नंबर तीसरे पे माशाल्लाह। ये चीज़ें आपने चेक करनी है मेरे दोस्तों, क्वालिटी आपने चेक करनी है, लाजवाब चीज़ें हैं। किसी के हवाने में बाल जैसा फ़र्क नहीं होगा अल्हम्दुलिल्लाह, सब की सब लाजवाब हैं और एक्टिव हैं, सेहतमंद हैं। ऐब नुकुस से पाक भी, ऐब बेदाग है। हवाने चेक करें, ये पाकिस्तान की मजबूत तरीन गोड्स है, पाकिस्तान की नंबर 1 गोड्स है, जो ज़्यादा बच्चे ज़्यादा दूध देती है। वो इस वक्त नादर बलोच कोट फार्म की तरफ से आप दोस्तों को दिखाई जा रही है। मेरे दोस्तों, जो दोस्त भी ख़रीदना चाहता है जल्द से जल्द मेरे फार्म का विज़िट करें। छोटा सा लाट बकरों का दिखाया है, ये छोटा सा लाट आपको टैडी मैं बकरियां दिखा रहा हूँ। क्वालिटी आपने चेक करनी है माशाल्लाह, हरनी करास में माशाल्लाह लाजवाब चीज़ें हैं। ये देखिए अब पहले सुए में हवाना वगैरह खुद चेक करें मेरे दोस्तों। प्राइस एक साथ शेयर करूँगा, बमा ब्रीडर पूरे लाट जिस भाई को चाहिए प्राइस एक साथ बताएँगे अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे दोस्तों, जो दोस्त भी ख़रीदना चाहता है अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी तो आपसे बार बार गुजारिश है कि मेरे फार्म का आप दोस्त विज़िट करें। आप अपनी मर्ज़ी पे चॉइस करें जानवर, अपनी हैसियत अपनी गुंजाइश के मुताबिक यहाँ से जानवर ख़रीदारी करें। यहाँ पे जानवर ख़रीदने में भी आपको मज़ा आएगा। एक तो चीज़ें आपको अच्छी क्वालिटी में मिलेंगी और मुनासिब दाम में मिलेंगे। ऐब नुकुस से पाक जानवर आपको नादर बलोच कोट फार्म पे मिलेगा। हर तरह, हर क्वालिटी, हर वैरायटी मेरे पास साटा टाइम मौजूद होती है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर मसलन आप मंडियों पे जाते हैं तो मंडी की निस्बत मेरा रेट जो है वो इस वक्त मैं आपको जो बताऊंगा आपको मज़ा आएगा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वीडियो देखने में। मंडी से और दूसरे फार्मों की निस्बत मेरा रेट 3 से 7 हज़ार तक, यानी मेरा रेट कम होता है फी जानवर पीछे। आपको लाहौर की निस्बत, कराची की निस्बत, इस्लामाबाद की निस्बत, गुजरांवाला, सियालकोट, डस्का, नारोवाल, चवंडा, शकरगढ़, शेखुपुरा की निस्बत अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे 7 से 10 हज़ार जानवर सस्ता मिलेगा। ये आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त गोड्स है। जो दोस्त ये सेट ख़रीदना चाहता है, बमा ब्रीडर पूरा लाट जिस भाई को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, तो मेरी कोशिश होगी, ये छोटा लाट है तो पहले मैं कोशिश करूँगा पूरा लाट एक ही बंदे को दूँगा। जो दोस्त पूरा लाट ख़रीदेगा मेरी कोशिश होगी कि मुकम्मल लाट जो है वो एक जगह पे जाए। सिर्फ 20 बकरियाँ और 21 नंबर पे मेल है और ये आपके सामने माशाल्लाह। इनका लाइव में वज़न 45 से लेकर 55 के जी तक इनका लाइफ वज़न है। प्रेगनेंट 3, 3.5, 4 महीने की गब्बन बकरियां और कन्फर्म गब्बन है मेरे दोस्तों। दांत में 2 दांत और 4 दांत हैं, पहला और दूसरा सुआ है मेरे दोस्तों। ऐब नुकुस से पाक हैं और ये देखिए माशाल्लाह गुलाबी, रूसी और बर्बरी, ये 2 नस्ल के जानवर इसमें मौजूद हैं माशाल्लाह। लाजवाब चीज़ें हैं, जिस दोस्त को चाहिए जल्द से जल्द मेरे फार्म का विज़िट करें। प्राइस आपकी सोच से कम होगी, जानवर आपकी सोच से अच्छे हैं। तो अब आप प्राइस सुने, बमा ब्रीडर जिस दोस्त को ये पूरा लाट चाहिए सिर्फ 27 हज़ार के हिसाब से। ऐसी अगर अकेली बकरी किसी जगह से पूछें, जैसे कि ये बर्बरी देख रहे हैं आप और अल्हम्दुलिल्लाह रूसी देख रहे हैं, बर्बरी जो है ब्राउन में भी है और ब्लैक में भी है माशाल्लाह।
खूबसूरत लाजवाब चीज़ें हैं मेरे दोस्तों। ऐसी बकरी अकेली किसी जगह से मुझे कम पेश 60,000 में बकरी मिलेगी मेरे दोस्तों। ये नादर बर्ड्स गोट फार्म है जो आपको इज़्ज़त और रेस्पॉन्स दे रहा है, हर तरह की सहूलत मैसर कर रहा है मेरे दोस्तों। कार्गो अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में। मेरी आज से बार बार गुजारिश है कि पहले तो आप दोस्त खुद विज़िट करें। जो दोस्त बाहर दूसरी कंट्री में रह रहे हैं उनके लिए कार्गो अवेलेबल है। अगर आप पाकिस्तान में भी बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह घर बैठे भी मंगवा सकते हैं। चीज़ जो मिलेगी ऑनलाइन जो आपको दिखाई जाएगी। मेरे फार्म पे ना जानवर मरद बदल होगा, ना किसी किस्म की चेंजिंग होगी। इस वक्त मैं